अच्छी बारिश की कामना को लेकर टोटके किए जा रहे हैं। राउंड क्षेत्र में आज शहर के चौक से गधे को हार फूल पहनाकर रहवासियों ने उसका जुलूस निकाला और उसे शमशान ले जाकर उल्टी परिक्रमा लगवाई। नागरिकों के अनुसार ऐसा बारिश की कामना के लिए किया जाता है। बता दें, इंदौर में 15 और 16 जून के आसपास से अच्छी बारिश की शुरुआत हो जाती है, लेकिन इस बार 30 जून तक भी बारिश की शुरुआत नहीं हुई। उसी को देखते हुए अब अलग अलग क्षेत्र के रहवासी अलग अलग तरह से टोटके करते हुए नजर आ रहे हैं। फिलहाल यह टोटका अब कितना कारगर सिद्ध होता है, यह देखने लायक होगा।